بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم وأقوالهم يوزن وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر وبه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن الكعكاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. یہ سب حضرات کی خدمت میں عرض ہے. خاموشی سے متوجہ ہو کر آپ درس حدیث سماعت فرمائیں. باتیں بند کر دیجئے بھائی, آپس کی گفتگو ختم کر دیجئے. علماء نے لکھا ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھی جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہوں, اس مجلس کا ادب یہ ہے کہ یوں سمجھنا چاہیے کہ ہم خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں گویا کہ موجود ہیں. اب تصور کیجئے کہ اگر ہم اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر پر ہوں یا اللہ کے حبیب کی مجلس میں ہوں تو کیا یہی کیفیت ہوگی ہماری؟ نہیں ہوگی. تو بس تھوڑی سی دیر آپ حضرات سے عرض خاموشی سے سماعت فرمائیے. مجھے صرف 25 منٹ بیان کرنا ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ حد قاری صاحب کا بیان ہوگا. ابھی ہم نے جو حدیث سنی ہے یہ صحیح بخاری کی آخری حدیث ہے اور یہ وہ کتاب ہے جسے اصحاح الکتب بعد کتاب اللہ کہا جاتا ہے, کہ اللہ تعالیٰ کے قرآن کے بعد دنیا کی سب سے صحیح ترین کتاب جو ہے وہ یہی امام بخاری رحمہ اللہ کی صحیح البخاری ہے. یہ کتاب امام بخاری رحمہ اللہ نے کوئی 2-4 دنوں میں بیٹھ کر نہیں لکھ دی ہے اور ایک کمرے میں بیٹھ کر اس کو نہیں لکھا گیا. امام بخاری رحمہ اللہ نے 16 سال کا عرصہ لگایا ہے اس کتاب کو لکھنے میں, اور کون سا ایسا ملک تھا جہاں انہیں پتہ چلا ہو کہ اللہ کے محبوب کی حدیث ہے اور وہ وہاں پر نہیں گئے ہوں گے. اور گھوم کر امام بخاری رحمہ اللہ نے لاکھوں احادیث کا ذخیرہ جمع کیا. خود فرماتے ہیں کہ میں نے 6 لاکھ حدیثوں میں سے چھانٹ کر اپنی اس کتاب کو جو ہے وہ جمع کیا ہے. اتنی روایات سے چند روایات کا مجموعہ جمع کر کر امت کو دیا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں امت تک صحیح نہج سے پہنچ جائیں. اب دیکھیں یہاں پر امام بخاری رحمہ اللہ آخری جو کتاب لے کر آئے ہیں وہ ہے کتاب الرد علی الجہمیہ. شروع میں نیت کی حدیث لائے, پھر ایمان کی روایات لائے, اس کے بعد مختلف اعمال کی, اب جاتے جاتے اخیر میں امام بخاری رحمہ اللہ ایک فرقہ تھا جہمیہ اس پر رد کر رہے ہیں کہ ان کے عقیدے اہل سنت والجماعت کے مطابق نہیں تھے, تو ان کو سمجھانے کے لیے ان کی غلط باتوں کی تردید کرنے کے لیے انہوں نے یہ باب باندھا. کیوں؟ یہ ہماری جو بیٹیاں ماشاءاللہ آج عالمہ بن کر فارغ ہو رہی ہیں وہ متوجہ ہوں, امام بخاری رحمہ اللہ ان بچیوں کو یہ سبق دینا چاہتے ہیں کہ علم پڑھ لینے کے بعد سب سے بڑی ذمہ داری کسی بھی عالم کسی بھی عالمہ کی یہ ہوتی ہے کہ اسے اگر اپنے علاقے میں کوئی بھی ایسا فرد یا کوئی بھی ایسا طبقہ ملتا ہے
जो सही दीन से हटकर चलने वाला है तो उसकी जिम्मेदारी है कि उस पर रद्द भी करे और सही दीन उम्मत को पहुंचाए। अब जैसे ये बच्चियां माशाल्लाह आलिमा बनी हैं, सहाबे किराम में जो सबसे बड़ी आलिमा वो सय्यदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा थी। अल्लाह पाक ने उनको ऐसा अजीब इल्म का नूर अता फरमाया था और आज अल्लाह का शुक्र है वही नूर अल्लाह ने हमारी इन बेटियों को नसीब फरमाया जो आज आलिमा बन रही हैं। अब उनकी जिम्मेदारी क्या है? इमाम बुखारी रहीमहुल्लाह वो जिम्मेदारी समझा रहे हैं कि हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी ज़िंदगी में जिस तरह अपने आप को चलाया इल्म में, इनको भी ऐसे ही चलाना है। इमाम बुखारी रहीमहुल्लाह की एक और किताब है अल अदबुल मुफरद, उसमें उन्होंने रिवायत नकल की कि हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा एक खातून के घर गई, उसके बच्चा हुआ था, मुबारकबाद देने चली गई तो देखा कि जहाँ बच्चे को लिटाया हुआ था उसके साथ ही उस तरह रखा हुआ था। तो इन्होंने पूछा कि ये उस तरह क्यों रखा हुआ है? वो कहने लगी, जी इसलिए रखा है कि सुना है उस तरह अगर रख दें तो हवाई चीज़ें बच्चे पर असर नहीं करती। तो हज़रत आयशा रजी अल्लाह ने वो उस तरह उठाया और उसको दीवार में दे मारा और फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदशगुनी लेने से मना फरमाया है, हमें बच्चों की हिफाजत की दुआएं बताई गई हैं वो पढ़ो, उस तरह रखने से क्या होगा। ये है एक आलिमा की जिम्मेदारी कि जहाँ कहीं सुन्नत के खिलाफ या सुन्नत से हटकर कोई अमल देखे तो उसको बर्दाश्त नहीं होना चाहिए, इस्लाह की फिक्र उसे करनी चाहिए। मुसनद अहमद में हदीस आती है हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला ना घर में थी तो एक बच्ची आई, उसके पाँव में घुंघरू बंधे हुए थे, जैसे बच्चियां पाजेब पहन लेती हैं तो वो शोर वाली थी पाजेब, तो छन छन की आवाज़ आई तो इन्होंने उस बच्ची को बुलाया और बुलाकर उसके पाँव में उंगली डालकर वो घुंघरू तोड़े और फरमाया अपनी माँ को जाकर बताओ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तदखुलुल मलाइकातु बैतन फीही जुलाजिल, कि जिस घर में घुंघरू बजते हों उस घर में अल्लाह की रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं। तो ये एक आलिमा की जिम्मेदारी है कि वो उम्मत में जहाँ कहीं कोई कोताही देखे तो इल्म के नूर से उस कोताही को दूर करने की फ़िक्र उसको होनी चाहिए। हज़रत आयशा रजी अल्लाह अन्हा की एक भतीजी थी, हफ्सा उसका नाम था, तो वो घर में आई तो बारीक दुपट्टा पहना हुआ था और बाल उसमें से नज़र आ रहे थे, तो सय्यदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने उसको बुलाकर दुपट्टा फाड़ दिया और घर से मोटी चादर मंगवाई और वो उसके सर पर डालकर कहा, अपनी अम्मा से जाकर कहो तुमने सूरह नूर की तिलावत कभी नहीं की है, क्या उसमें अल्लाह का हुक्म तुम्हें नहीं पता क्या है। तो ये है इल्म का वो नूर जो इमाम बुखारी रहीमहुल्लाह जाते जाते बता रहे हैं कि किताबु रद्द अल जहमिया, कि मैं जो जहमिया एक फ़िरका था उसके अकायद में अर्ज़ करता हूँ, उनका रद्द कर रहे हैं जाते जाते इमाम बुखारी, ये समझाने के लिए कि एक आलिम का काम सिर्फ दीन को फैलाना नहीं है बल्कि दीन की हिफाजत करना भी उसकी जिम्मेदारी है, कि जहाँ कहीं कोताही देखे उम्मत में उसकी इस्लाह की फ़िक्र होनी चाहिए। अब इमाम बुखारी रहीमहुल्लाह ने यह आखिरी बाब बांधा है, बाबू कौलिल्लाही व नदउल मवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामा, क़ुरान पाक की आयत लेकर आए हैं, इसके बाद आगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस लेकर आए हैं। क्यों? इमाम बुखारी रहीमहुल्लाह हमें ये समझाना चाहते हैं कि अहलु सुन्नत वल जमात जब भी कोई मसला निकालेंगे या किसी को बताएंगे तो सबसे पहले वो मसला कुरान पाक से ही तलाश किया जाता है, इसलिए वो पहले कुरान पाक की आयत लेकर आए हैं। अगर कुरान में वो मसला वाज़े न मिले तो फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और अहादीस में से देखा जाएगा, वहाँ से भी ना मिले फिर इजमाए उम्मत को देखा जाएगा, वहाँ से भी ना मिले तो फिर क़यास के ज़रिए से हुक्म को मालूम किया जाता है। तो ये तरतीब है कि अहलु सुन्नत वल जमात कुरान को भी मानते हैं और हदीस को भी मानते हैं। देखिए
आज कल फितनों का ज़माना है, अजीब अजीब फ़िरक़े, अजीब अजीब तबके पैदा होते जा रहे हैं, और एक ऐसा तबका भी है जो अपने आप को अहले कुरान कहलाते हैं और होते वो मुनकिरे हदीस हैं। वो कहते हैं हस्बुना किताबुल्लाह, हमें अल्लाह की किताब कुरान काफ़ी है और हमें हदीसों की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हदीसें तो ज़ईफ़ भी होती हैं, हदीसें तो झूठी भी होती हैं, कुरान सारा सच्चा है, बस कुरान को ले लो, अहादीस की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। ये उम्मत में इतनी बड़ी गुमराही है कि जिसके बाद जो आज हदीस को छोड़ रहा है, अनकरीब वो बंदा तंग आकर कुरान को भी छोड़ देता है, क्योंकि कुरान हदीस के बग़ैर समझ में आने वाला किताब नहीं है। अब देखिए, कुरान में तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि नमाज पढ़ो, अकीमुस्सलाह। अब नमाज पढ़नी कैसे है भाई, नियत कैसे बांधनी है, हाथ किधर रखने हैं, रुकू कैसे करना है, कितने सजदे करने हैं, कितनी रकतें पढ़नी है, फजर की रकत कितनी, जोहर की कितनी, ये तो कुरान में नहीं लिखा हुआ। तो जो इंसान ये समझे कि मैं हदीस के बग़ैर कुरान समझ लूँगा, ये ऐसा ही बड़ा धोखा है जैसे कोई आदमी ये समझे कि बिजली के बग़ैर मैं पंखा चला लूँगा और पेट्रोल के बग़ैर मैं मोटरसाइकिल चला लूँगा, ये नहीं हो सकता। इसलिए इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह कुरान भी लाए, हदीस भी लाए, ये बताने के लिए कि ये दोनों होंगे तो हम अहलुस सुन्नत वल जमात बनेंगे, वरना तो हम लोग कहीं और भटक कर चले जाएंगे। एक फ़िरका हज़रत अली रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने के बाद पैदा हुआ था, वो मुअतज़िला उसको कहते थे, उसकी आगे फिर कई शाखें बन गईं। उनके अकायद बड़े अजीब अजीब थे, वो जन्नत के मुनकर थे, दोज़ख़ के मुनकर थे, और उन्हीं गलत अकीदों में से एक अकीदा उनका ये था कि क़यामत वाले दिन आमाल का वज़न नहीं होगा। क्यों? वो अकल परस्त लोग थे, वो कहते थे भाई जो चीज़ नज़र नहीं आती है आप उसको तोलेंगे कैसे। अब देखे ना, मोबाइल नज़र आता है तो इसका वज़न हो सकता है, ये बोतल नज़र आ रही है आप इसको तराजू में तोलेंगे। अब मैं बोल रहा हूँ इसको आप कैसे तोलेंगे, मैंने अल्लाह का जिक्र किया वो आप कैसे तोलेंगे, मैंने रोज़ा रखा है वो आप कैसे तोलेंगे, उसका तो वज़न नहीं होगा। तो वो कहते थे कि आमाल का वज़न हो ही नहीं सकता। तो अहलु सुन्नत वल जमात का अकीदा ये है हम सब का कि अल्लाह ताला कयामत वाले दिन हमारे हर हर अमल का वज़न फरमाएंगे। तो इमाम बुखारी ने उनके रद्द में ये बाब बांधा और कहा कि तुम कहते हो वज़न नहीं होगा, देखो तुम्हारा रब क्या कह रहा है, वनदउ मवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामा, कि कयामत वाले दिन हम इंसाफ के तराजू क़ायम करेंगे। अब तराजू वज़न ही के लिए होते हैं और किसके लिए होते हैं? और कुरान में अल्लाह ने फरमाया फ़मन थकुलत मवाज़ीनुहु फ़उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, कि जिनके आमाल नामे वज़नी हो जाएंगे वो तो कामयाब हो जाएंगे, और जिनके हल्के रहे वो बेचारे नाकाम। तो उनको इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह ने ये समझाया कि देखो अहलु सुन्नत वल जमात के अकीदे में यही खूबी है कि जो अल्लाह का कुरान कह रहा है हम तो भाई उसको मानते हैं, अकल में नहीं आता तो मत आए। देखिए ये भी एक अजीब मामला है कि कहते हैं कि जी जेड़ी गल समझ से आ जावे वो तो ठीक है, हूँ जेड़ी गल अकल से नहीं आती उन्हों की वे मनिए। याद रखें, मोजीज़ा किसको कहते हैं? मोजीज़ा उस अमल को कहते हैं जो अकल में आ ही नहीं सकता है। ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए बग़ैर बाप के, ये मोजज़ा है। अब ये अकल में आने वाली चीज़ नहीं है कि बग़ैर बाप के भी भले कोई पैदा हो सकता है, तो अल्लाह पाक अपनी कुदरत को जाहिर फरमाते हैं। बिल्कुल इसी तरह आमाल का वज़न होना ये अल्लाह जल्ला जलालुहु की कुदरत है, और अल्लाह पाक उस कुदरत को क़यामत वाले दिन जाहिर फरमाएंगे। तो इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह ने फरमाया व अन्ना आमाल बनी आदम व कौलहुम युज़ल, कि क़यामत वाले दिन तमाम इंसानों के आमाल भी और उनके मुँह से निकलने वाले अक़वाल भी अल्लाह ताला इन सब का वज़न फरमाएंगे। अब देखिए, आज जदीद साइंस ने हमारे लिए बहुत सी बातों को समझना आसान कर दिया। अब हम तो ये समझ रहे थे वो लोग कि भाई जो बॉल हैं इसका वज़न कैसे हो सकता है। अब आप देखिए, बुखार
हम लोग थर्मामीटर लगाते हैं तो पता चल जाता है भाई 102 बुखार है, तो ये बुखार नज़र नहीं आता लेकिन थर्मामीटर उसका वज़न कर हमें बताता है कि ये इसका वज़न है। आप व्हाट्सएप पर कोई वॉइस मैसेज करते हैं तो उसके बाद उसके ऊपर लिखा हुआ आता है 1 MB 5 MB जो भी उसकी स्पेस होती है, तो वो क्या होता है MB, वो हमारे बोलों का वज़न कर बताता है कि ये इतने वज़न के बोल हैं और ये आगे हमने डिलीवर कर दिए हैं। तो अगर आज दुनिया में हमारे बोलों का वज़न साइंस कर हमें दिखा रही है, तो वो अल्लाह जो ज़मीन व आसमान को बनाने वाला कुदरत वाला रब, वो हमारे आमाल का वज़न नहीं कर सकता। यही इमाम बुखारी रहिमहुल्ला उनको समझाना चाह रहे हैं। अब देखिए यहाँ हमें भी सोचना चाहिए कि अगर हमारे आमाल भी तो लेंगे, आमाल को अल्लाह गिनेंगे नहीं। आज हमारा जोर गिनती पर है कि जी 5 सिपारे पढ़ लिए, तहज्जुद की 12 रकतें मैंने पढ़ ली, 5 हज कर लिए, 10 उम्रे कर लिए, हम गिन रहे हैं। और अल्लाह ने गिनने नहीं है, अल्लाह ने तराजू में डालकर तोलने हैं कि इनमें वज़न भी है या नहीं है। और अगर वज़न नहीं हुआ तो याद रखें वहाँ गिनतियाँ फेल हो जाएंगी, सिर्फ वज़न चलता है। और वज़न जो है वो आदमी के इखलास की वजह से आता है। हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमें कहा कि तुम लोग ओहद पहाड़ के बराबर सोना सदका करो, और मेरा कोई भी सहाबी एक मुट्ठी जौ सदका करे तो उसकी एक मुट्ठी जौ का वज़न कयामत वाले दिन तुम्हारे ओहद पहाड़ के बराबर सोने से भी ज़्यादा होगा। कैसे होगा कि ओहद पहाड़ और कहाँ एक मुट्ठी जौ? क्योंकि अल्लाह के यहाँ जो वज़न होता है वो इखलास की वजह से होगा, और सहाबा जैसा इखलास हम सब मिलकर भी नहीं ला सकते हैं। तो ये इमाम बुखारी रहिमहुल्ला हमें मुतवज्जे कर रहे हैं कि आप अपनी गिनतियों पर ना जाएं, अपने वज़न की भी फिक्र करें। अगर किसी ने 5 सिपारे पढ़े और पढ़े लोगों को दिखाने के लिए, तो वो तो बेकार हो गए, वो गिनती में तो आए हैं वज़न में नहीं आएंगे, उनका कोई वज़न नहीं होगा। इसलिए हमें भाई इसकी फिक्र करनी चाहिए। आगे इमाम बुखारी रहिमहुल्ला ने इस बात को साबित करने के लिए कि आमाल का वज़न होगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को नकल फरमाया और उससे पहले कुछ लफ्ज़ों की वजाहत की। मसलन इसमें जो लफ्ज़ कुरान की आयत में किस्त आया था, तो इमाम बुखारी रहिमहुल्ला ने उसका माना बयान फरमाया कि जो किस्त है ये मुक्सिद का मजदर है और इसका माना है इंसाफ। अब ये उलामा इस बात को समझते हैं, आप भी कोशिश कीजिए कि मुक्सिद जो है इसका मजदर वो तो एक साथ है, किस्त तो नहीं है। और इमाम बुखारी फरमा रहे कि किस्त ये मुक्सिद का जो है वो मजदर है। अब यहाँ एक बात बहुत तवज्जो से समझिए, अगर कोई आदमी गलत जहन का हो तो वो इस बात को पढ़ेगा और यहाँ निशान लगाकर कहेगा लो जी इतने बड़े आलिम बने फिरते हैं, इतने बड़े मुहद्दिस बने फिरते हैं, उनको ये भी नहीं पता कि किस्त जो है ये मुक्सिद का मजदर नहीं है, ये तो गलती है सही बुखारी में, ऐसा नहीं है। अब सारे उलमा इसकी फिर तावील करते हैं कि नहीं भाई नहीं, ये गलत नहीं लिखा हुआ, इसका मतलब है अलकिस्तु मजदरुन फी मानल मुक्सिद, कि ये किस्त मजदर है जो मुक्सिद के माना में है, यानी हम उस बात की तावील कर उसको सही साबित करने की कोशिश करते हैं। यहाँ से एक बहुत अहम नुक्ता हमें समझ में आया कि हमारे बड़े बड़े उलामा, हमारे असलाफ इलाके के भी उलामा बाज़ औक़ात कोई ऐसी बात कह देते हैं कि जिसका माना ज़ाहिरी तौर पर गलत हो रहा होता है, लेकिन अगर हम कोशिश करें और उसकी अच्छी तावील करें तो उसका माना सही हो जाएगा और उनके ऊपर कोई उंगली नहीं उठ सकती है। आज बहुत अजीब फिजा बन चुकी है कि लोग किसी की बात का सही माना निकालने की कोशिश नहीं करते हैं, बस उसके मुंह से कुछ निकला नहीं और पकड़कर उसका जनाब फिर उसको नेट पर दे दिया, देखो जी ये बड़े कारी बने फिरते हैं, कुरान तो इनको पढ़ना नहीं आता है। आप बताइए बड़े बड़े कुर्रा
हम लोग रमज़ान में एक दफ़ा उम्रे पर गए तो शेख अब्दुर्रहमान सुदैस दामत बरकातुम उनके पीछे हम तरावी पढ़ रहे थे, तो एक ही रकत में दो दफ़ा उनकी गलती आई। इतने बड़े इमाम होकर भूल जाता है, इंसान है। अब अगर किसी आलिम से बयान करने में कोई गलती हो गई, कोई लफ्ज़ गलत बोल दिया, हमारी एक दफ़ा मस्जिद में जमात आई तो एक सादा सा साथी बयान कर रहा था, तो वो कहने लगा मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन अलैहिस्सलाम के पास गए। अब उसको क्या पता कहाँ कहना है कहाँ नहीं कहना है, अब उसने तो कह दिया। एक साथी उठा वहीं बयान में ही, कहने लगा जी ये तो काफिर हो गया है, इसने ये कह दिया है, ऐसे नहीं होता। मैंने कहा भाई वो कोई आलिम मुफ्ती तो नहीं है, सीखने वाला है, गलती हो गई कोई बात नहीं। इसी तरह अब यहाँ उलमा इसकी तावील कर कर सही बात समझाते हैं, तो आपसे भी अर्ज़ है हम भी कोशिश किया करें किसी की गलत बात हो जाए उसकी सही तावील करने की कोशिश करेंगे, तो अल्लाह ताला हमारी भी तरबियत इंशाअल्लाह फरमाएंगे। आगे इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह रिवायत लेकर आए हैं और उसमें मसला ये साबित करना चाहते हैं कि अल्लाह क़यामत वाले दिन आमाल का वज़न करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कलीमतान हबीबतानी इलर रहमान, के दो यहाँ कलीमा कलाम के माना में कि दो बातें ऐसी हैं, दो कलाम ऐसे हैं जो रहमान को बड़े ही महबूब हैं। और उलमा ने लिखा इसका माना महबूबुन काइलुहा, कि इन बोलों को पढ़ने वाला अल्लाह का महबूब बन जाता है। वो दो बोल ऐसे हैं। अब आप देखिए इंसान अल्लाह का महबूब बन जाए, इससे बड़ी दुनिया में कोई दौलत और इससे बड़ा दुनिया में आने का किसी भी मुसलमान का कोई मकसद नहीं हो सकता है कि मेरा रब मुझसे मोहब्बत करने लग जाए, मेरा अल्लाह मुझसे प्यार करने लग जाए और अल्लाह का मुबारक नाम ज़बान पर आ जाना, ये बहुत बड़ी सआदत है। हम एक दफ़ा रायगढ़ में थे तो हाजी अब्दुल्वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बयान में फरमाया कि मैं हजरत जी के पास बैठा हुआ था मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास, तो एक साहिब आए गुड़ लेकर आए। उन्होंने कहा हजरत ये एक खातून ने गुड़ भेजा है, वो कहती है कि मेरा बच्चा सारी बातें करता है लेकिन वो अम्मा अम्मा नहीं कहता, तो आप गुड़ पे दम कर दे मैं उसे खिला दूंगी, वो अम्मा कहने लग जाए, मेरा बड़ा दिल करता है मेरा बच्चा मेरा नाम ले मुझे अम्मा कहे। तो हजरत ने दम कर दिया। तो हाइसा फरमाने लगे मैं हजरत के पास ही था, चंद दिन के बाद फिर वो बंदा आ गया और मिठाई का डिब्बा लेकर आया और कहने लगा हजरत उसी खातून ने आपके लिए मिठाई भेजी है। वो कहने लगी आपकी बड़ी मेहरबानी, मुझे बहुत खुशी हुई कि अब मेरा बच्चा मुझे अम्मा अम्मा कहने लग गया। तो हाजी अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह की आंखों में आंसू आ गए और मुझे फरमाया अब्दुल वहाब देख एक बच्चे ने अम्मा कहा तो माँ कितनी खुश हुई। अब्दुल वहाब सोच जब बंदा अल्लाह कहता है अल्लाह कितने खुश होते होंगे। तो ये जो कलिमात हैं ये बंदे को अल्लाह का महबूब बनाते हैं, अल्लाह का मुबारक नाम ज़बान पर आ जाए ये इतनी बड़ी सआदत है। एक साहिब ने थानवी रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज़ किया कि जी मैं आपने वजीफ़ा बताया, मैंने वो काफ़ी दिन वजीफ़ा किया मुझे तो कोई फ़ायदा ना हुआ। हद फरमाने लगे इतने दिन अल्लाह का मुबारक नाम तुम्हारी ज़बान पर जारी रहा, इससे बड़ा और क्या फ़ायदा चाहते हो कि अल्लाह पाक ने तुम्हारी ज़बान को अपना नाम लेने की तौफीक अता फरमाई, ये भी अल्लाह की तौफीक से है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया दो बोल ऐसे हैं कि जो रहमान को बड़े ही महबूब हैं। अब आप समझेंगे भाई फिर तो बड़ा मुश्किल काम होगा जो इतना अल्लाह को महबूब है का, नहीं, खफीफतान अलल लिसान, ज़बान पर बहुत हल्के हैं, पढ़ोगे तो बोझ नहीं महसूस होगा, कोई लंबे चौड़े वज़ाइफ नहीं तुम्हें बता रहा, बहुत छोटे और हल्के हैं पढ़ने में। अब दिल में आता है भाई अगर पढ़ने में थोड़े से हैं तो फिर उनका अजर क्या होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया थकीलतानी फिल मीज़ान, घबराओ नहीं, जब क़यामत में अल्लाह इनका वज़न करेंगे इनको तोलेंगे। और यही इमाम बुखारी साबित करना चाहते थे कि देखो वज़न होगा,
का जब अल्लाह तोलेंगे इन बोलों को तो ये बहुत वजनी हो जाएंगे उस मीज़ान के अंदर, तो पढ़ने में हल्के, वजन में बहुत भारी और अल्लाह को बड़े महबूब। अब वो कलिमात कौन से हैं? देखिए, तरतीब यूं होनी चाहिए थी कि हुजूर अलैहिस्सलाम पहले कलिमात बताते, फिर हमें ये बताते भाई ये बड़े अल्लाह को महबूब हैं, लेकिन तरतीब उलट है, खबर पहले मुब्तदा बाद में। क्यों? इसको उलमा की ज़ुबान में कहते हैं तशवीक, शौक दिलाने के लिए। जैसे कोई आदमी कहे भाई मेरे पास एक ऐसी चीज़ है, मैं तुम्हें दिखाऊंगा, तुम हैरान हो जाओगे, तुमने देखी पहली दफ़ा होगी, वो तो पूरे रिनाला खुर्द में किसी के पास होगी भी नहीं, तो आप कहेंगे यार छेती छेती दासनाओं केड़ी चीज़ है। ये शौक दिलाना है। तो हुजूर ने हमें शौक दिलाया कि दो कलिमात अल्लाह को बड़े महबूब हैं, पढ़ने में ज़बान पर बड़े हल्के हैं और तराजू में बहुत वजनी है। या रसूल अल्लाह जल्दी से बताइए ना वो क्या हैं। फरमाए सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। ये हैं वो बोल जो पढ़ने में तो हल्के, तराजू में बहुत वजनी होंगे। अब देखें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह आखिर में ये हदीस लेकर आए हैं, हालांकि और भी अहादीस आ सकती थी। क्यों? असल में इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह हमें ये सबक देना चाहते हैं और इन बच्चियों को भी जो अभी फारिग हो जाएंगी माशाल्लाह, कि हम दुनिया के समुंदर में रह रहे हैं और बड़े बड़े मसाइब का हम हर वक्त शिकार रहते हैं। यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में थे तो अल्लाह पाक ने फरमाया फलौला अन्नहु कान मिनल मुसब्बिहीन ललबिथ फी बतनिही इला यौम युबअथून। अगर वो मछली के पेट में अल्लाह की तस्बीह न करते तो वो कयामत तक मछली के पेट में ही रहते। उन्होंने अल्लाह की तस्बीह की, अल्लाह ने उनको वहाँ से निकाल कर निजात अता फरमा दी। इमाम बुखारी ये बताना चाहते हैं तुम जितनी भी मुसीबतों के समुंदर में हो, बड़े बड़े मसाइब की मछलियों के पेट में घिरे हुए हो, घबराओ नहीं, तुम्हें वजीफ़ा दे रहा हूँ सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। इसको अपना मामूल बना लो, अल्लाह तुम्हारी हर परेशानी को दूर फरमा देंगे, हर मुसीबत से अल्लाह तुम्हें निजात दे देंगे। हदीस में आता है सुबहानल्लाह व बिहम्दिही, ये फरिश्तों की तस्बीह है और अल्लाह इसकी बरकत से सारी मखलूक को रिज़्क अता फरमाते हैं। अब आप सबसे दरख्वास्त है, नियत कर लीजिए कि अपने रोज़ाना के वज़ाइफ में इस कलीमे को भाई शामिल कर लीजिए। अब एक दफ़ा सब पढ़ लीजिए सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।